कि जरूर बताना। दोस्तों, ईगल का घोंसला 6 फीट से भी ज्यादा बड़ा होता है और अपना घोंसला पहाड़ों की सबसे ऊंची चोटी पर बनाते हैं। साथ ही ईगल कभी भी अपना घोंसला नहीं बदलते हैं। जैसा कि बाकी पक्षी मौसम के हिसाब से अपना घोंसला बदल लेते हैं, लेकिन ईगल ऐसा कभी नहीं करते। चाहे कितनी भी गर्मी पड़े या ठंडी का मीटर माइनस में चला जाए, लेकिन ईगल मरते दम तक अपना घोंसला नहीं छोड़ते। क्या आपको पता है कि बुल फ्रॉग को दुनिया का सबसे खतरनाक मेंढक माना जाता है, क्योंकि अपने मुंह में फिट होने वाले किसी भी जानवर को खा जाता है। उल्लू अपनी आंख अगल बगल नहीं घुमा सकता, क्योंकि एक ही जगह फिक्स रहती है। वैसे क्या आपने कभी उल्लू को देखा है? कमेंट करके जरूर बताना। ये पिजन ट्रैप डोर, इसमें पक्षी अंदर तो जा सकता है लेकिन बाहर नहीं आ सकता, क्योंकि इस तरह से डिजाइन किए जाते हैं कि जैसे यह बाहर से फोर्स लगाने पर मूव होते हैं, वैसे अंदर से फोर्स लगाने पर मूव नहीं होते। इसको इसीलिए बनाया जाता है ताकि